नंबर 1, क्या आप जानते हैं हिमालय यक के दूध का रंग पिंक होता है क्योंकि इनके बच्चों का जन्म के टाइम दूध में बहुत ही कम मात्रा में खून होता है। नंबर 2, जंगली गेंडे का एक दांत 1 किलो का होता है और इनके एक दांत की कीमत 38 लाख होते हैं और इनके दोनों दांतों का वजन लगभग 3 से 5 किलो होता है और इसलिए इन्हें दोनों दांतों के लिए मार दिया जाता है। नंबर 3, बताने से पहले सब्सक्राइब किया है तो आप बहुत लकी हो और नहीं किया है तो आप अनलकी हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। आपको पता है जंगल में जो भालू होते हैं वो 30 साल तक जीते हैं और जबकि जो भालू कैद में होते हैं जिसे इंसानों ने कैद किया है वो भालू 47 साल तक जीता है।